दोस्तों अज आप अनबॉक्सिंग करांगे हैस्टन्स के चेन सौ कटर की। ये जिवें तुसीं देख रहे हो ये HT 5800 मॉडल आ, ठीक है जी। तो आप हुणी इनू सारा तुहानूं फिट करते हुए भी दिखावांगे, ठीक है। तो नाल दी प्लस आप अनबॉक्सिंग भी करांगे। तो तुसीं जिवें बॉक्स देख ही रहे हो चेनसा दी पिक्चर बनी हुई है, ठीक है। तो ये ब्रांडिंग आ हैस्टन्स की, ठीक। तो बाकी गोल्ड सीरीज़ का प्रोफैशनल गार्डन टूल आ, ठीक है। तो आप बॉक्स में खोलते हैं तो देखते हैं भी बॉक्स के की आप निकलता वा। तो इस तरह बॉक्स आपको मिलता। ये चेन सौ की चैन आ गई, ये मैनुअल इनू असैंबल करने भी हैल्प होंगी है। इनू आप किवें यूज़ करना वो बारे भी जानकारी दिंदा। इनू भी आप साइड पर रखते हैं। एक कीप जे टाइप की कोई चीज़ है, इनू भी आप साइड पर रखते हैं। ये कुछ दोस्तों टूल्स ने इनू असैंबल करने के लिए। हुण आप आने हैं जी मेन टूल दे वल। तो दोस्तों आपनू एक पूरे पैकेज दे विच एक चेनसा मशीन, ठीक है जी। ये ब्लेड, उस तो बाद टूल किट दे विच आपां नूं एक पाना, एल कीज़, स्क्रू ड्राइवर और कुछ बोल्ट मिलते हैं। तो ये गैसोलीन तेल दे नाल चलदा। तो तेल मईयर करके पाने लई सानूं एक बोटल, ठीक है, उन्होंने पाने लई कीप तो एक फिल्टर वाली जाली, ठीक है। तो यूज़र मैनुअल तो यदी चेन। तो हुण आपां करांगे दोस्तों इनू असैंबल। तो आओ देखते हैं फिर आप असैंबल किवें करते हैं।